सर्दियों का मौसम है और मैं आप सभी को बता दूं, अगर आप शहद को सुबह उठकर 2 चम्मच शहद एक गिलास गुनगुने पानी में डाल के पी लें तो आप सर्दी से होने वाली परेशानियों से बचे रहेंगे। और रात को अगर आप गर्म दूध में 1 से 1.5 चम्मच शहद डाल के पिएंगे तो नींद बहुत बढ़िया आएगी और स्ट्रेस फ्री हो जाएंगे। और शहद को आप जैसा ये देख रहे हैं, हमारे बी फार्म से हम शुद्ध शहद निकालते हैं। इस शहद को आप जैसे पुरानी से पुरानी खांसी हो जाती है, उसमें काली मिर्च को कूट के उसके साथ शहद मिला के आप 1 या 2 खुराक ले लेंगे तो खांसी चली जाएगी।